हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रफ़ीक शेख और आप देख रहे हैं आर.एस. किचन। आज हम बनाने जा रहे हैं वेज बिरयानी। दोस्तों, आप मेरे वीडियो को देखते हैं और शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करो, ताकि मुझे और भी नए नए रेस्टोरेंट वीडियो बनाने को मोटिवेट मिले। अभी हम वेज बिरयानी बना रहे हैं। कढ़ाई में थोड़ा तेल डाल दिए। अब इसमें हम ग्रीन चिल्ली ऐड करेंगे। अब इसमें हम फ्राई वाला ओनियन डालेंगे। फ्राई वाला ही डालें, आप कच्चा ओनियन ना डालें। और अभी इसमें जो है वेजिटेबल फ्राई करके कढ़ाई में डाल देंगे। अब हम इसमें दही ऐड करेंगे। इसमें हम थोड़ा दही ऐड करेंगे। दही ऐड कर लिए। इसमें मसाला डालेंगे, सॉल्ट, चिल्ली पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा जीरा पाउडर। अब इसमें हम कोथिमीर, थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे। ज़्यादा भी मसाला डालें ना, जितना ज़रूरत है उतना ही डालें। जो भी मेरा वीडियो देखते रहेंगे तो आपको ये देख लिए तो आपको बनाने के लिए कोई टेंशन नहीं। रेस्टोरेंट में आप बना सकते हैं, रेस्टोरेंट स्टाइल का ही है। थोड़ा सा ग्रेवी ऐड कर रहा हूँ ताकि मसाला ज़्यादा बन जाए। अभी हम इसमें बिरयानी राइस ऐड करेंगे। तो हमारा मसाला रेडी है। अभी हम इसमें बिरयानी राइस ऐड करेंगे। थोड़ा सा ऐड करेंगे, बस इतना ही डालेंगे। बाकी का राइस जो है ऊपर से डाल देंगे। हो गया वेज बिरयानी बन के रेडी। गैस बंद कर देंगे। हम इसको राइस को हल्दी में डाल दिए। देखो बिरयानी रेडी हो गया है, वेज बिरयानी। ओके दोस्तों, अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।